शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो। मारो, हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है। అటు ఎలా ఉండే అటు చూడే शक्ल देखो कितनी भोली है, लेकिन अंदर से लोमड़ी है। नंबर का चूतिया हो यार।
मज़ा आया। और मैं ये जो मज़ा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं। ये बड़ी अच्छी बात कही। वैसे खाए खाना